गाइज़, आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि अगर आपके पास Redmi का कोई भी डिवाइस है, चाहे वो किसी भी डिवाइस है, कोई भी मॉडल है, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप इसमें स्पीकर प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में स्पीकर जो है वो नहीं बज रहा है तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच कीजिए। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो गाइज़, आपके फ़ोन में अगर स्पीकर प्रॉब्लम आ रही है, आप किसी को भी कॉल करते हैं और आपका स्पीकर जो है वो नहीं बजता है, वर्क नहीं करता है, और जब भी आप यूट्यूब में किसी भी वीडियो को देखने जाते हैं तो भी यहाँ पे आपका जो आपके फ़ोन में स्पीकर जो है वो नहीं चलता है, और दोस्तों स्पीकर में ही प्रॉब्लम आ रही है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको दो तरीके बताऊंगा जिसको आपको फॉलो करना है और अपने फ़ोन में अप्लाई करना है। तो यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट में जो ट्रिक है, जिसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग में जाना है। सेटिंग में आने के बाद दोस्तों आपको सर्च बार का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पे दोस्तों स्पीकर करके यहाँ पे आपको लिख लेना है। और जैसे ही लिखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको दोस्तों कुछ इस तरीके से मिलेगा स्पीकर करके। तो यहाँ पे क्लियर स्पीकर करके लिखा हुआ रहेगा, तो इस पर आपको एक बार क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों क्लियर स्पीकर लिखा है उसको आपको एक बार ऑन करना है। ऑन जैसे ही करेंगे आप तो आपका फ़ोन जो है वो 30 सेकंड के लिए बजेगा और ज़ोर से बजेगा, और उसके बाद दोस्तों आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो क्लियर हो जाएगा। तो क्लियर जैसे ही होगा तो आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो वर्क करने लगेगा। तो इस तरीके से आप इसको ठीक कर सकते हैं। और अगर ये ट्रिक वर्क नहीं करता है दोस्तों तो आपको अपने फ़ोन में सेकंड ट्रिक अप्लाई करना है। और सेकंड ट्रिक है दोस्तों, आपको अपने फ़ोन को एक बार रीसेट करना है। रीसेट करेंगे दोस्तों तो आपके फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा, और जो कुछ भी सेटिंग आपने कर रखी थी पहले वो यहाँ पे ठीक हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है अपने फ़ोन में अप्लाई कीजिए, और इन दोनों अप्लाई करने के बाद आपका फ़ोन का स्पीकर जो है वर्क करने लगेगा। तो गाइज़, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।